Kutch Success Stories. Presented by अपना प्रॉपर्टी बाजार। पूरा मेहनत धरती माता कभी रखती नहीं है, एक लगाता है 100 दाना देती है। ये कहानी है एक ऐसे किसान की जो कच्छ की भूमि का गौरव बने और जिन्होंने पूरी मेहनत और शिद्दत के साथ अपने आप को तैयार किया और आज इसी सीख से वे दूसरे किसानों को भी तैयार कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं गुजरात के कच्छ जिले के गढ़सीसा गांव के निवासी बटुक सिंह जडेजा जी की, जिन्होंने कच्छ के किसानों के लिए एक मिसाल पेश की। अगर मेहनत और सच्ची लगन हो तो बंजर जमीन भी सोना उगल देती है। हमारी जो खेती है ये तो हमारे बुजुर्ग बाप दादे की खेती है, लेकिन बीच में ऐसा जमाना आया कि कच्छ में काल बहुत पड़ते थे और खेती बहुत महंगी पड़ती थी। इसलिए हम तो 77 में विदेश में गए कमाने के लिए। तो वहाँ ओमान मस्कत सलाला में था मैं, तो वहाँ हम बहुत मजदूरी किया और हमारे 3 भाइयों के वहाँ लेके गए और वो कंपनी में हम लोग काम किया। 8 साल 8.5 साल तक मैं था। यहाँ ओमान में बटुक जी तरक्की कर रहे थे और वहाँ उनके पिताजी चाहते थे कि वे अपनी जन्मभूमि पर लौटकर अपने कृषि हुनर और खेत संभालें। अपने पिताजी की इच्छा पूर्ति के लिए बटुक जी 1985 में वापस कच्छ आ गए। मेरा फादर के बहुत शौक था खेती का। खेती थोड़ी कम थी, जमीन हमारे पास 3-4 एकड़ थी। जब मैं यहाँ आया तब हमारा फादर ने ये 150-200 एकड़ जमीन सब खरीद के रखी थी। हम लोग जहाँ आया तब मेरे वहाँ से टिकट भी रिटर्न थी, वीज़ा भी था, लेकिन वो जाने नहीं दिया क्योंकि ऐसा मेरे को बताया कि अभी ये खेती का विकास करना है, आप यहाँ रहो। मैं रह गया। ज़माने के अनुसार मैंने लोग ट्रैक्टर लिया और रात दिन ट्रैक्टर से हम ये ज़मीन जो खड़े टेकरे वाली थी ऐसे सबको लेवल किया। ऐसे हम 8-10 साल पूरा मेहनत खूब किया, बहुत किया, लेकिन खेती में एवरेज निकाला तब मालूम पड़ा अगर ऐसे खेती हम लोग करेंगे तो पीछे हमारे जो बच्चे लोग वो खेती नहीं कर सकते, क्योंकि खेती में कोई प्रॉफिट नहीं थी। खाना खाते मज़ा करते बस। लेकिन अगर कोई बैंक का कोई कर्जा है, प्राइवेट कर्जा है, तो कर्जा नहीं भर सकते किसान। ऐसी खेती की परिस्थिति थी और हमारे अकेले की ये नहीं है, पूरे किसान लोग सब आजू बाजू में सबकी ये परिस्थिति थी। किसी ने सही कहा है, सफलता एक दिन में नहीं मिलती, मगर ठान लो तो एक दिन जरूर मिलती है। बस यही विश्वास मन में लिए बटुक जी गुजरात भ्रमण पर निकल पड़े। तो हम लोग थोड़ा चेंज करने वाला था को कैसा करें हम खेती, इसलिए हम लोग पूरा गुजरात ढूंढा कि कम पानी और कम खर्चे, उसमें से जो अगर हम बचाएंगे वही प्रॉफिट होगी, किसान को वही प्रॉफिट रहेंगी। अगर प्रॉफिट होगी तो खेती टिकेगी, नहीं तो क्या होगा कि हमारे बच्चे लोग जब बिक के चले जाएगा सिटी में तो गांव जो है वो पूरा खत्म हो जाएगा गांव का। पूरा गुजरात भ्रमण करने के बाद उन्होंने 3 महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान केंद्रित किया। पहला, दलालों को बीच से हटाना। किसानों को मार कहाँ पड़ते हैं, थोड़ा मार्केट में कुछ भी आप पकाइए, लेकिन जब फसल तैयार होती है हम लोग मार्केट में जब लेके जाते हैं तो हम पकाते हैं एक एक खून के बूंद से, पसीने से, और इसका भाव कौन करता है? दलाल वहाँ। और वो जो भाव करते हैं हम तो खड़ा ऐसे रहते हैं, कोई गुनाह किया है ऐसे। तो ये भी बात हमारे दिमाग में थी। दूसरा, खुद ही व्यापारी बनना। अगर किसान हम खुद पकाते हैं, अगर हम व्यापारी नहीं बने तो किसान को कोई बच नहीं सकते हैं। तो इसमें भी चेंज करना चाहिए। तीसरा,
वही धान तैयार करना जिसकी क्वालिटी के मुंह मांगे दाम मिले। अच्छी क्वालिटी करना है। दुनिया आज अच्छी फसल, अच्छी कोई भी पका हो, आप फ्रूट हो चाहे अनाज हो, लेकिन आज दुनिया ऐसी कोई दवाइयों वाली खाने के लिए तैयार नहीं है। उसमें भी वो दिमाग भी हमारा उस टाइम में सोच रहे थे कि हमको पूरा ऑर्गेनिक चाहिए, ऑर्गेनिक करना है। दूसरा, ऐसी क्वालिटी बनाइए कि मार्केट हमारे पास आए, हम मार्केट के पास न जाए। बस इन 3 बातों को ध्यान में रखकर बटुक सिंह जी ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया, जिस पर उन्हें शायद अकेले ही चलना पड़ा, और वह कदम था खेतों में हॉर्टिकल्चर को अपनाना। अगर क्वालिटी हम अच्छी बनाए तो हम अकेला छोटा पड़ेगा, तो हमको क्वांटिटी चाहिए। अगर क्वांटिटी चाहिए तो हमारा ये आजू बाजू वाला, गांव वाला किसान हो कि क्यों हम साथ में इकट्ठे होके क्यों न करें। हम लोग यहाँ मीटिंग किया हमारे फार्म पे, ये 94 की बात कर रहा हूँ। तो पूरे 200 किसान भी आए थे, यहाँ बैठे मीटिंग किया। हम पूरा उसको बताया कि हम लोग ये करने वाला है। कुछ किसानों के दिमाग में नहीं बैठा, वो बोला अरे बाबू ये क्या कर रहे हैं, 3 साल के बाद फसल आएगी, इस टाइम पे हम लोग खाए क्या। हम बताया ऐसा मत करो, थोड़ा थोड़ा करो, ये बीच में अंतर पाक करो, आपका भी हो जाए, बाद में हो जाएगा। फिर इसलिए मार्केट कहाँ आएगी, इतना माल लेगा कौन। संकुचित विचार सोच रहे थे बहुत। तो उसको मैं बताया कि देखो अच्छी क्वालिटी बनाएंगे तो आपके घर पे आके फार्म में लेके जाएगा, ठीक है। लेकिन आखिर क्या बताया, आप करो, आप हम देखें। वो कहते हैं ना, अपने अंदर की आवाज सुनो, क्योंकि जो आप मान लेते हो वो आज नहीं तो कल बन जाते हो। बस अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनकर बटुक जी ने पहले खुद हॉर्टिकल्चर अपनाया। हम तो वो उसमें परफेक्ट, हम तो सोच लिया था कि हमको तो करना ही है। फिर हमारा भाई लोग, मैं थोड़ा कुछ से हम स्टार्ट किया 94। तो उसके लिए हम 100 पौधा सिर्फ लेके आया। कहाँ से? तलाला गिर से या वंथली से, वो हम लगाया। क्यों कि हम पूरा देख लिया था कि हम लोग अगर करना है, हॉर्टिकल्चर में जाना है तो क्या करना, हमारी ज़मीन कैसी है, हमारा पानी कैसा है, पूरा क्लाइमेट कैसा है, समझा। अगर हमारे सेट पड़ा वही हम पर करें। हम फिर उसको मैंगो, केसर मैंगो को हम पसंद किया, और उस टाइम पे हम 100 पौधा लेके आया, हमारे फार्म में लगाया 100 पौधा। फिर ये 100 पौधे के हम उसका देखभाल किया। 3 साल के बाद उसमें मैंगो आया, फ्रूट आया। तो हम सोचा चलो फ्रूट कौन सा कैसा चाहिए, कौन सा कैसी क्वालिटी है, इसमें फ़र्क क्या है। इसकी साइज देखा, इसकी छाल देखा, इसका ऊपर का पूरा कलर देखा, अंदर का रेशा कैसा है, अंदर की गोटली कैसी है, अंदर का मावा कैसा है, और अंदर का कलर कैसा है, छेले टेस्ट कैसा है। उसकी वजह से 100 पौधे में हम लोग 55 पौधा रखा, फिर निकाल दिया। थोड़ा कुछ रिसर्च किया उसके ऊपर, हम लोग थोड़ा हमारे भी टेक्निकल उसमें अलग किया। फिर हम उसका मदर प्लांट बनाया। बस फिर क्या था, बटुक जी और उनके भाइयों ने मिलकर खुद का व्यापार स्थापित किया, जो आज विश्व विख्यात है, आशापुरा फार्म्स एंड नर्सरी के नाम से। हम हमारा भाई से मीटिंग किया और हम बताया हमारी खुद की ब्रांड बनाओ। उस टाइम से हमारा खुद का ब्रांड बनाया, आशापुरा फार्म एंड नर्सरी, और इसका बॉक्स, इसका लोगो रजिस्ट्रेशन करवाया और स्टार्ट किया। उस टाइम से हमारे गुजरात हॉर्टिकल्चर बोर्ड हर साल हर एक जगह पे, अलग अलग जगह पे इसकी कंपटीशन होता है पूरा गुजरात का, कि इस पूरा किसान लोग मैंगो लेके आता है, उसमें क्वालिटी में फर्स्ट नंबर कौन है। ऐसे हम लेके गया, पहली बार अमरेली लेके गया, बाद में हम कोडिनार लेके गया, फिर ऐसे 3, 4 साल, 5 साल हम लोग फर्स्ट नंबर लिया, हर साल में फर्स्ट नंबर। फिर 6ठी बार हमको ये सरदार पटेल कृषि संशोधन पुरस्कार गुजरात राज्य ने, जब अब PM साहब है, अभी मोदी साहब, उस टाइम पे CM साहब था,
जूनागढ़ यूनिवर्सिटी में हमको 51,000 का चेक और हमारा सम्मान किया और पूरा गुजरात में हमारा फर्स्ट नंबर आया। फिर हमारे 2004 में ये मीडिया वाला इतना कच्छ की मैंगो कर दिया था पूरा देश में कि ये कच्छ की मैंगो अलग है। तो लंदन से कोई व्यापारी हमारा आया यहाँ, किंग्सबेरी फ्रूट वेजिटेबल में उसका बड़ा शॉप है। तो 2004 में ये मेरा फार्म में पूरा घुमा बैठा, टेस्ट किया, तो वो बताया कि मेरे को आपकी मैंगो लंदन को खिलाना है, उस लंदन वाले को। बोला ठीक है। उस टाइम में हम पहली बार लंदन भेजा 2004 में। उधर भी इतनी दिमाग हुई कि लंदन वाला भी खा के फिर उसको बोला डिमांड किया, बहुत बढ़िया डिमांड किया। फिर हर साल हम लंदन भेजा। 2006 में भारत सरकार और गुजरात सरकार मेरे को सिंगापुर भेजा। क्यों? केसर मैंगो की मार्केटिंग के लिए। अपेडा और NHB नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड द्वारा, और गुजरात में से मेरे एक को भेजा था। हर राज्य को किसान था। वो में भी मेरा नंबर फर्स्ट आया सिंगापुर में। उधर भी उसने बड़े जो व्यापारी थी, जो आज भी उसका सिंगापुर में मुस्तफा मार्केट बहुत बड़ी है, वो मालिक को भी मेरे उसकी बहुत तारीफ की। और आज भी सिंगापुर में मैंगो जा रहे हैं, हमारा नहीं जा रहे हैं, लेकिन कच्छ का मैंगो जा रहे हैं। अभी हम ओमान में भेज रहे हैं, ओमान, दुबई में भेज रहे हैं, लंदन भी भेज रहे हैं। लेकिन उस टाइम पे किसान लोग हर मना करते था कि हमको ये परवड़ेगा नहीं। आज हमारी की खुशी ये है कि हम जब 2006 में जब कंटेनर बाय सी भेजा मुंद्रा से दुबई, तब किसान को मालूम पड़ा कि कुछ है तो सही। हर छोटा बदलाव बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है और बटुक जी ने धीरे धीरे अपनी किसानी में छोटे छोटे बदलाव करके एक सफल व्यापार को जन्म दिया। पकाने वाला आजकल बहुत खराब बाजार में आते हैं, केमिकल डालते हैं, हाँ कार्बन डालता है, हम लोग नहीं डालते हैं। हम 94 में मैंगो लगाया है, आज तक हम कोई यूरिया DAP कोई फर्टिलाइजर नहीं डाला है, कभी भी नहीं डाला है, फिर भी हमारे मैंगो अच्छा होता है। हाँ गाय का गोबर है, गाय का गौमूत्र है, सब दूसरा सब हम डालते हैं, लेकिन ऐसा किसान को नहीं करना चाहिए। अगर क्वालिटी में जाना है, भाव लेना है, तो आप स्वच्छ रहो और अच्छी चीजें खिलाओ दुनिया को, सबको, लोग को, तो अच्छा रहता है, उसका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। वो भी हमारा एक धर्म है किसान का कि हम अच्छी चीजें खिलाएं। भाव आपका ठीक है, जो आपको परवड़े वो भाव लो, लेकिन चीज अच्छी होना चाहिए। उन्होंने अपने केसर आम की क्वालिटी को बनाए रखने के लिए एक टेस्टिंग सिस्टम तैयार किया। सभी आम और कैरी इसी सिस्टम से गुजरकर बाजार में जाते हैं। हमारे अभी जो मैंगो तैयार हो रहे हैं वो हम मस्कत भेज रहे हैं, और अब पहले हमारे फार्म से जो उतर रहे हैं, जिसको पूरे पोजीशन में मैंगो जो तैयार होते हैं, वही महंगे के हम उतार रहे हैं। फिर उधर से हम यहाँ भी आते हैं, हमारे ये पैक हाउस है, और पूरे पैक हाउस में पहले जो मैंगो आते हैं उसको पूरा हम ग्रेडिंग करते हैं। ग्रेडिंग करके फिर हम उसमें कोई खराब है तो उसको बाहर निकालते हैं, C ग्रेड में जा रहे हैं, और A ग्रेड वाले पूरे एक्सपोर्ट होता है। हमारा जो पूरा जो पीस है उसमें 12 पीस, एक बॉक्स में 12 पीस होता है। इसको कंप्लीट करके यहाँ ये पूरा पैकिंग होता है, पट्टी लगा के फिर हम कूलिंग में डालते हैं। ये प्री कूलिंग है हमारा, पूरा प्री कूलिंग ओके। हमारे 5 घंटे प्री कूलिंग में रहते हैं, 6 टन माल साथ में, और 5 घंटे के बाद हमारा प्री कूलिंग होता है। फिर हम कोल्ड स्टोर में डालता है। प्री कूलिंग में इसलिए डालता है, जो मैंगो जब पौधे से आते हैं तो वो मैंगो में टेम्परेचर बहुत है, गर्मी है, 40 तक टेम्परेचर हो जाता है। अगर मैं ऐसे पैकिंग हम लोग किया तो वो खराब हो जाती है, वो जाने तक उधर हम फौरन में, तो इसलिए वो टेम्परेचर डाउन करके उसको ठंडी करके फिर हम यही टेम्परेचर में हम रेफर कंटेनर। आज के दौर में पेस्टिसाइड्स, बैक्टीरिया, वायरस के खतरों के कारण एक्सपोर्ट्स के क्वालिटी स्टैंडर्ड्स बहुत ऊंचे हैं।
ओमान जैसे देश तो 283 क्वालिटी चेक्स तक करते हैं। लेकिन बटुक सिंह जी ने अपनी किसानी के ऑर्गेनिक तरीके से ये साबित कर दिया है कि आज हमारे किसान सफलतापूर्वक एक्सपोर्ट क्वालिटी के सारे मापदंड पार कर सकते हैं। आज बटुक सिंह जी की प्रसिद्धि और मेहनत से सीख लेते हुए जगह जगह से किसान भाई उनसे कृषि गुण सीखने आते हैं। तो पूरा मेहनत धरती माता कभी रखती नहीं है, एक लगाता है 100 दाना देती है। लेकिन हमको अज्ञान है थोड़ा, हम उसमें जितनी जरूरत है इतना हमारा को नॉलेज नहीं है, तो इसलिए किसान थोड़ा प्रॉब्लम में हुआ जाता है। खाद में, दवाइयों में मालूम है कि इसको इतना खाद चाहिए, हम डबल डाल देते हैं। एकड़ में यूरिया की गुनी 3-3, 4-4 डाल देते हैं, 5-5। ये धरती माता को बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसमें जो ताकत होती है, जो कुदरती इसमें जो सब रजोधन होता है, वो खत्म हो जाता है। हम बहुत हमारे हाथों से नुकसान करते हैं, वो समझने की जरूरत है। अगर पर्यावरण में अगर बचाना है देश को, तो हॉर्टिकल्चर फर्जियात करना चाहिए। आजकल गवर्नमेंट भी बहुत किसान को सब्सिडी भी दे रही है, उसमें भी हमको मालूम है, क्योंकि हमारे ये अप्रूव है सब्सिडी, तो हम हर किसान हमारे पास जो लेते हैं उसको किधर भी जाना नहीं पड़ता है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता है, ऑनलाइन उसकी, और सबको ऑनलाइन बैंक में खाते में जमा भी हो जाती है। हमारे पास इधर हर साल में हमारा ये भी है, विजिट बुक भी है, 15-20 हजार किसान आते रहते हैं। कोई बसों से आते हैं, कोई कहाँ, हर राज्य से आते हैं, लेकिन गुजरात का पूरा बहुत आते हैं। उसको हम सलाह सूचन यही देते हैं। कभी किसान को कभी मैं नहीं पूछा हूँ तुम कौन सी जात का है, मेरा किसान है बस। और हमारी पूरी ओपन है, कुछ भी कभी भी रात को दिन को कभी भी फोन करे, हम उसको, हम जितना सक्सेस हुआ है वो हम कुछ सलाह सूचन देते हैं। आजकल खेती है ना पहले जैसी नहीं है, आज सब टेक्निकल जमाना आ गया। इतना छोटा देश इजराइल है, अगर दुनिया को माल सब पूरा करता है, यूरोप कंट्री, अमेरिका पूरा है, तो ये गुजरात तो हमारा विशाल है पूरा। तो बच्चे लोग को पढ़ना चाहिए। हम जब इसमें गए तब हमारे बच्चे लोग को पढ़ाया। आज हॉर्टिकल्चर में भी पढ़ रहे हैं और बीएससी एग्री भी कर रहे हैं। हमारे बड़े बच्चे वो डॉक्टर हैं। ऐसे खेती सिस्टम उद्योग में आ जाती है, ऐसे होना मांगता है। क्यों? उसकी मार्केट बनाओ, उसका पूरा सिस्टमेटिक से कौन सा किसका माल कैसा मांगता है, कौन सा कंट्री में क्या माल मांगता है। आजकल मॉल बहुत है बड़ी बड़ी सिटी में, उधर भी आप भेजो। सिर्फ मैंगो नहीं, हर चीजें हम तो किसान को बताता है। अगर आप बाजरी करेंगे ना तो अच्छी तरह से ऑर्गेनिक बनाओ, उसमें पूरा छान के कंप्लीट करके उसका पैकिंग बनाओ, 5 किलो का 10 किलो का, उसका आपका लोगा बनाओ, उसके नाम लिखो फर्स्ट क्लास, फिर भेजो। जो आपको वो 15 रुपये मिलेगा, ये 50 रुपये मिलेगा। वो जमाना अभी वही है। खेती तब परवड़ेगी जब उद्योग सिस्टम से आप चलेगा। तो हम पिछली पीढ़ी को बताते हैं कि पहले तो आप पढ़ेगा तो आपको यदि ख्याल आएगा, नहीं तो आपको बना जाएगा दूसरा आदमी। और अच्छी तरह से जरूरत भी नहीं है नौकरी करने के लिए। 5 एकड़ खेती होती है ना तो भी काफी है, लेकिन सिस्टम में चीजें करना चाहिए। पूरा ये कोल्ड स्टोर, प्री कूलिंग, ये वाटर हीट ट्रीटमेंट, हाँ गामा रेडिएशन, तो कोई भी अगर ये हो गया ना कच्छ में, तो पूरा एक्सपोर्टर यहाँ कच्छ में ऑफिस इधर खुलेगा। और अगर पूरा ये एक्सपोर्टर इधर आ जाएगा ना तो डायरेक्ट किसान के पास माल लेगा। मार्केटिंग अच्छी तरह से जो अगर लेना है हमको, तो हमारे यहाँ कच्छ के अंदर पोर्ट तो है। जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाए तो कच्छ की मैंगो, कच्छ की खारेक, जो डेट्स बोलता है खजूर, कच्छ का अनार, कच्छ के बनाना, पपीता, ये इतना हजारों एकड़ में है
जो कच्छ के किसान ये राष्ट्रीय बैंक पूरे डॉलर से भर देते हैं और कच्छ के किसान भी बहुत अच्छी तरह से जीवन गुजर रहे हैं और डबल नहीं 4 गुनी आवक किसान को हो जाती है। अभी मोदी साहब बोल रहे हैं 2 गुनी, हम तो बोलते हैं 4 गुनी होती है, 4 गुनी होती है। लेकिन ये पाए से ऐसा करना चाहिए, पत्थर से रख के ऐसे पूरा जो बिल्डिंग बनाना है तो उसका पक्का पहले पाया मांगता है। जिस 150 से 200 एकड़ जमीन पर बटुक सिंह जी ने 70 केसर आम के पौधे लगाकर अपनी जिंदगी को प्रगति पथ पर अग्रसर किया, आज कच्छ में उसकी एक पहचान बन गई है। यही कड़ी मेहनत और लगन का जीता जागता उदाहरण है। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा। जमीन बंजर हुई तो क्या, वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस ना घबरा अंधेरों से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा।